प्रणाम भारत, मैं हूं रूना आशीष और आपके लिए गुड न्यूज लेकर आई हूं। वो ये है कि अब आजादी के इतने सालों बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि जो पूर्वोत्तर राज्य है मिजोरम भारत के दूसरे हिस्सों से जुड़ रहा है। बैराबी और सैरांग ये एक रेलवे ट्रैक बिछाया गया है जिसके लिए प्रधानमंत्री साहब ने हरी झंडी दे दी है और 3 ट्रेन की सौगात मिली है इस पूरे इलाके को। एक है सैरांग और दिल्ली, फिर सैरांग और कोलकाता और सैरांग और गुवाहाटी। ये 3 लाइनें लोगों के सामने लाकर रख दी है मोदी साहब ने। इनफैक्ट मोदी साहब तो ये भी कह रहे थे कि बहुत गर्व की बात है। अब इसी के साथ मिजोरम की जो उपज है या फिर जो बहुत फेमस चीजें हैं, चाहे वो बांस की बनी हुई की चीज है या फिर अदरक है या फिर हल्दी है या फिर केले और उसके पदार्थ हैं, उन सब की आवक भारतीय मार्केट में बढ़ जाएगी। और बहुत अच्छा लगता है उन्हें जब वो पूर्वोत्तर भारत के एम्बेसडर के तौर पर भी देखे जाने वाले हैं। साथ ही बताना चाहती हूँ कि इस बार जो ट्रेन और रेलवे ट्रैक बना है उसकी 51.38 किलोमीटर की इसकी डिस्टेंस बताई जा रही है और 12 किलोमीटर जो ट्रेन है वो तो सिर्फ और सिर्फ ब्रिज पे चलने वाली है। इसमें कुछ 55 बड़े ब्रिज और 87 छोटे ब्रिज हैं और 45 टनल्स बताई जा रही हैं। इसको बनाने में करीब 8,070 करोड़ रुपए की लागत आई है। इसमें एक ब्रिज है 144 नंबर का ब्रिज जो कि कुतुब मीनार से भी 42 मीटर ऊंचा है, यानी कि कुतुब मीनार भी छोटी पड़ जाएगी उसके सामने। बहुत बड़ा कदम है मेरे हिसाब से। बहुत दुख की बात मुझे हमेशा इसलिए लगी है कि इतने साल आजादी के बीत गए हैं, हमारे देश में हर जगह पर पटरियों का जाल लगा हुआ है, बड़े बड़े जंक्शंस होते हैं और शहर भी उस जंक्शन के नाम से जाने जाते हैं। और ऐसे में भारत का एक इतना बड़ा हिस्सा है जिसमें कि रेलवे ट्रैक है ही नहीं। कई बार तो अरुणाचल प्रदेश से जब मैं बात करती हूँ, ओबुम टांगू और उसके परिवार वालों से जब मैं बात कर रही थी इंडियन आइडल के दौरान, तब वो कह रहे थे कि नहीं, हमारे यहाँ भी सड़क बंद है, सब रास्ते कट गए हैं, अब हम बात नहीं कर पाएंगे और फोन भी अगर चल गया तो अच्छी बात है, अदरवाइज हम इंटरव्यू भी ढंग से दे नहीं पाएंगे। मेरे लिए बहुत दुख हो जाने वाली बात थी, लेकिन अब लगता है कि अच्छा समय आया है। स्वागत करती हूँ इस बात का और भारत का हिस्सा है आप, भारत आप पर बहुत गर्व करता है। प्रणाम भारत, जय हिंद।